बहुत खुशी है, पकड़ हरियर हो गया सिवान। तो बारिश हुई है, आप खुश है ना? आप खाद वाद डाले हैं कि नहीं? बहुत खुश, खाद वाद छोड़ दिए गए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और एक हमारे नए वीडियो में। तो बहुत दिनों के बाद जो है दोस्तों गांव में बारिश हुई है, क्योंकि जो है बारिश बहुत दिनों से नहीं हो रही थी। इसीलिए जो है हमारे किसान भाई जो है बहुत ज़्यादा परेशान थे। बारिश हुई है बहुत दिनों के बाद, देख सकते हैं जो है खेतों में जो है पानी भर चुका है। उसके बाद आज भी जो है हल्का बारिश हो रही है। तो बारिश होने से जो है किसान बहुत खुश हैं और हम लोग भी खुश हैं, क्योंकि अगर बारिश नहीं होती तो बहुत सारे जो है किसान भाई और बहुत सारे लोग जो है परेशान हो गए थे, क्योंकि जो है सूखा पड़ा हुआ था एक तरह से दोस्तों। इसीलिए जो है बारिश हो गई है तो जो है किसानों में खुशी की लहर हो गई है। तो यहाँ पे जो है कुछ जो है किसान लोग बैठे हैं, तो उनसे चलिए मिलते हैं और पूछते हैं कि बारिश हुई है तो जो है आपको कितना खुशी हो रहा है। तो चलिए उनसे मिलवाते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो है कुछ भाई लोग बैठे हुए हैं और तभी इनसे पूछेंगे कि जो है बारिश हुई है तो कितना खुशी हुए उनका। तो चाचा क्या हाल है? बहुत खुशी भर दिया। बारिश जो है हुई है तो कितना खुशी हो रही है आपको? बहुत खुशी है, पकड़ हरियर हो गया सिवान। हाँ, क्योंकि बारिश नहीं हो रही थी ना, तो इसीलिए बहुत ज्यादा परेशानी हो रही थी। हाँ, तो अब आज भी जो है बारिश हो रही है। हाँ, तो बारिश हुई है, आप खुश है ना? आप खाद वाद डाले हैं कि नहीं? बहुत खुश, खाद वाद छोड़ दिए गए। धान पकड़ हरियर हो गया। ये भैया बैठे हैं, इनसे भी पूछते हैं। और भाई साहब क्या हाल है? और सब मजे में है भाई यार। और बारिश हुई तो क्या कैसा लग रहा है? बारिश तो बहुत हुई भाई। अच्छा लग रहा है ना? अच्छा क्योंकि जो है बारिश नहीं हुई थी इसीलिए बहुत ज्यादा लोग परेशान थे। तो खेतों में जो है खाद वाद डाले कि नहीं अभी? हाँ डाल दिए भाई खेत में खाद पड़ गया। तो अब जो है खुश हो ना? हाँ, तो दोस्तों बारिश हो गई है इसीलिए जो है बहुत ज्यादा खुश है। यहाँ पे जो है एक भाई बैठे हैं। तो और बताइए क्या हाल है? बहुत बहुत बढ़िया है। बारिश से खुश है ना? बोलो। हाँ, तो बारिश से ये भी खुश हैं, क्योंकि दोस्तों बारिश से ये नहीं जितने भी लोग हैं बारिश से खुश ही हैं। जो है बारिश से दोस्तों हर किसी को खुशी हुई है। देख सकते हैं यहाँ पे जो है भाई लोग जो है बैठे हुए हैं। तो दोस्तों आज भी जो है मौसम लग रहा है कि बारिश आज भी होगी, क्योंकि जो है अभी से बूंदाबांदी चालू हो गई है दोस्तों। तो जो है बारिश हुई है, बहुत ही जो है किसान लोग खुश हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।